बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही मज़ेदार चिकन मैकरोनी तैयार हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। आज हम बनाएंगे चिकन मैकरोनी। तो उसके लिए मैकरोनी एक पाली है, ये पहले उबाली है, और चिकन तकरीबन 150 ग्राम है। बग़ैर हड्डी वाला चिकन लिया है। शुरू करते हैं चिकन मैकरोनी। अगर आपने अपना यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कर दिया करें और अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें। कुकिंग ऑयल लेंगे तकरीबन 5 टेबल स्पून। थोड़ा सा प्याज डालेंगे, प्याज का दूर डालेंगे। लहसुन डालेंगे, थोड़ा सा अदरक डालेंगे। चिकन शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टमाटर शामिल करेंगे थोड़ा सा। नमक हाथ का शामिल करेंगे। मैंने आधा चम्मच डाला, आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालें। आधा चम्मच काली मिर्च कोटी में शामिल करेंगे। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे। डेढ़ चम्मच चिली सॉस डालेंगे। सोया सॉस 1.5 चम्मच डालेंगे। डेढ़ चम्मच सिरका डालेंगे। बिस्मिल्लाह। मैकरोनी डालेंगे जो कि पहले उबाल ली थी। एक अदर सब्ज़ मिर्च बारीक कटी डालेंगे। 1.5 चम्मच चीनी डालेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन मैकरोनी हमारी तैयार हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही मज़ेदार चिकन मैकरोनी तैयार हुई है। प्लेट में निकालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कर दें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर और अल्लाह ताला आपको तमाम खुशियाँ अता फरमाए। आमीन।